नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं जे आर पांडा आप सभी को बहुत बहुत स्वागत करता हूं जामिनी हेल्थ एकेडमी में। आज का टॉपिक है काफ। काफ क्यों होता है, काफ कितना टाइप का होता है, काफ का सिम्टम्स क्या है, नेचुरली आप काफ को कैसे ठीक कर पाएंगे, होम्योपैथी में इसका बेस्ट ट्रीटमेंट क्या है, इसका पूरा जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगा। आशा करता हूँ इस वीडियो देखने के बाद आपको दूसरा काफ के बारे में कोई वीडियो देखना नहीं पड़ेगा। ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकता है, कहीं स्किप मत कीजिए, लास्ट तक देखते रहिए। काफ कोई बीमारी नहीं है, काफ एक शारीरिक नेचुरल प्रोसेस है जो थ्रोट या गले की पैसेज को क्लियर रखने में मदद करता है। काफ 3 वीक से कम होता है तो उसको एक्यूट माना जाता है, 3 वीक से ज्यादा होता है तो उसको क्रोनिक काफ माना जाता है। आप जानते हैं कितना प्रकार काफ होता है। नंबर 1 ड्राई काफ। जो काफ में बलगम बनता नहीं है उसको ड्राई काफ बोलते हैं। नंबर 2 वेट काफ। जो काफ में बलगम बनता है उसको वेट काफ बोलते हैं। नंबर 3 पैराक्सिमल काफ या हुपिंग काफ। इस प्रकार काशी में फ्रीक्वेंट काफ होता है, कभी कभी वोमिटिंग भी हो जाता है। बच्चों के लिए इसका वैक्सीन दिया जाता है। हुपिंग काफ जनरली बैक्टीरियल इन्फेक्शन से होता है। नंबर 4 क्रूपी काफ। इस टाइप का काफ वायरल इन्फेक्शन की वजह से होता है। 5 साल या कम उम्र की बच्चों को ज्यादा प्रभावित करता है। वायरल की वजह से वॉइस बॉक्स में सूजन आ जाता है। बच्चों का एयर पैसेज नैरो होता है, इसलिए सांस लेने में भी कष्ट होता है। आप जानते हैं काफ होने का कारण क्या है। काफ होने का बहुत सारी कारण है। कॉमन कोल्ड, सीओपीडी, न्यूमोनिया, ट्यूबरक्लोसिस, एसिड रिफ्लक्स एटसेट्रा। दोस्तों, आशा करता हूँ काफ का बारे में जनरल जानकारी आपको क्लियर हो गया। आप जानते हैं इसका ट्रीटमेंट क्या है। मैं आपको होम रेमेडी ट्रीटमेंट एंड होम्योपैथी ट्रीटमेंट 2 ट्रीटमेंट के बारे में जानकारी दूंगा। नंबर 1 रेमेडी। कुछ साधारण सा नुस्खा आपको करना है। गुनगुना पानी में थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा नमक डाल के गार्गल करना है, दिन में 3 से 4 बार। उबला हुआ पानी में थोड़ा सा हल्दी पाउडर, तुलसी पत्ता डाल के भेपर लेना है। हल्का गर्म खाना खाए या पिए, ठंडा खाना मत खाइए या पिए। घर को ड्राई रखे, कोई गीला हुआ कपड़ा घर के अंदर मत सुखाइए। लेकिन काफ होने से आपको जांच करवाना चाहिए किस वजह से काफ हो रहा है। आप जानते हैं काफ को ठीक करने में इसका नेचुरल ट्रीटमेंट क्या है। नंबर 1 नेचुरल रेमेडी। आधा लीटर पानी में 1 चम्मच सौंफ डाले, 2 चम्मच अजवाइन डाल के उबाले, पानी को 250 ml करे। इसके बाद 2 चम्मच शहद मिला के छान ले। इस काढ़े को 10 ml करके 1-1 घंटा पर पिए, काफ में तुरंत आराम मिलेगा। नंबर 2 नेचुरल रेमेडी। 500 ml पानी में 2 चम्मच मेथी के दाने डाले, उसको उबाल के 250 ml करे, उसको छान के 2 चम्मच शहद, 2 चम्मच जिंजर या अदरक का रस मिलाइए। इस सिरप को दिन में 2 बार पिए। ये सिरप काफ को बहुत जल्दी ठीक कर देता है। नंबर 3 नेचुरल रेमेडी। 1 कप पानी में 2-3 छोटा सा टुकड़ा अदरक डाले, छोटा सा सिनेमन स्टिक डाल के उबाले। उबालने के बाद उसको छान ले। इसके साथ आधा चम्मच शहद, आधा चम्मच लेमन रस मिला के गरम गरम चाय की तरह पिए। ये रेमेडी गले की खरस, खांसी, चेस्ट कंजंक्शन में आराम देता है। नंबर 4 नेचुरल रेमेडी। 3 गिलास पानी में आधा चम्मच काली मिर्च, आधा चम्मच जीरा, 1 छोटा सा टुकड़ा जिंजर या अदरक, 2 पीस तेजपत्ता डाल के उबाले। उबाल के 3 गिलास पानी को 2 गिलास करे, इसके बाद छान ले। इसके साथ 1 चम्मच लेमन जूस मिला के गरम गरम पिए। ये सिरप 3 आदमी के लिए, कॉमन कोल्ड के लिए ये बहुत अच्छा रेमेडी है। आप जानते हैं काफ के लिए होम्योपैथी में क्या ट्रीटमेंट है। होम्योपैथी में बहुत सारी मेडिसिन है काफ को ठीक करने के लिए। मैं आपको 4 मेडिसिन के बारे में जानकारी दूंगा
जो कफ के लिए बहुत अच्छा है। नंबर 1 मेडिसिन अल्फा कफ सिरप, ये सोएब इंडिया की सिरप है। नंबर 2 मेडिसिन इपिकॉक 30 पोटेंसी। नंबर 3 मेडिसिन एंटीमोनियम ट्रेट 30 पोटेंसी। नंबर 4 मेडिसिन ब्रायोनिया अल्फ 30 पोटेंसी। कैसे लेना है ये मेडिसिन? ड्राई कफ के लिए ब्रायोनिया 30 2 ड्रॉप डायरेक्ट टंग दिन में 3 से 4 बार लीजिए। अल्फा कफ सिरप 10 ml दिन में 3 से 4 बार लीजिए। 2 मेडिसिन में आपको 10 से 15 मिनट गैप रखना होगा। ये ड्राई कफ को बहुत जल्दी ठीक करने में मदद करेगा। वेट कफ या बलगम वाली काशी के लिए एंटियम ट्रेट 30 2 ड्रॉप डायरेक्ट टंग दिन में 3 बार लेना होगा। इपिकॉक 30 2 ड्रॉप डायरेक्ट टंग दिन में 3 बार लेना होगा। अल्फा कफ सिरप 10 ml दिन में 3 से 4 बार लेना होगा। ये 4 मेडिसिन घर में रखिए। हर तरह की काशी के लिए ये बहुत अच्छा मेडिसिन है। ऐसे हेल्थ रिलेटेड वीडियो देखने के लिए जामिनी हेल्थ एकेडमी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करें। कौन सा डिजीज में क्या मेडिसिन लेना है आपको जानना है तो जामिनी हेल्थ एकेडमी का वेबसाइट JaminiHealthAcademy.com पे जाके बहुत सारी आर्टिकल पढ़ सकते हैं। दोस्तों, कैसे लगा ये जानकारी? अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नया टॉपिक्स के साथ। सब लोग सुस्त रहिए। थैंक्स एवरीवन।